हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल नोमैडिक जर्नी। और हर बार की तरह आज भी मैं हूँ एक नई डेस्टिनेशन पे। डेस्टिनेशन वही है त्रिथन वैली। और आज हम जा रहे हैं एक वाटरफॉल, और वाटरफॉल के बाद हम एक गेस्ट हाउस जाएंगे जस्ट फॉर एक्सप्लोर करने लोकल होम स्टे, लोकल कल्चर। तो आज का दिन काफ़ी अच्छा जाने वाला है जैसा कि अभी तक लग रहा है। तो करते हैं एक्सप्लोर। एक वाटरफॉल है, वाटरफॉल का नाम है छुई वाटरफॉल। और ये हमारी एक्सपर्ट की टीम वेट कर रही है। हम भी है स्किल ट्रैवलर, बट हम थोड़ा अलग आए हैं वीडियो बनाने। लोकेशन काफ़ी अच्छी है और लोकेशन कुछ इस तरह की है। हमारा होम स्टे उस साइड था, लगभग 2 किलोमीटर हमने वॉक की यहाँ तक की। अब यहाँ से ट्रैकिंग स्टार्ट होगी 45 मिनट की, बिल्कुल खड़ी चढ़ाई है। और चढ़ते हैं, करते हैं ट्रैकिंग स्टार्ट। तो मिलते हैं वाटरफॉल पे, लेते हैं कुछ शॉट। मेरे को श्योर नहीं कि मैं नहाऊंगा या नहीं नहाऊंगा, क्योंकि मेरा कोई मन नहीं है, मेरे को जुकाम हुआ है। जिनको नहीं पता, मैं इससे पहले एक और ट्रिप पे था कश्मीर, और वहाँ पर बर्फ़ पे खेलते खेलते जुकाम हो गया। तो चलते हैं आज एक्सप्लोर करते हैं। नहाने का तो शायद नहीं बन पाएगा, बाकी करेंगे एक्सप्लोर। गौर से देखिए इन प्राणी को, ये अकेले अकेले माजा पिए जा रहे हैं, स्लाइस पिए जा रहे हैं, और हमें पूछ भी नहीं रहे, वीडियो के सामने पूछ रहे हैं। तो वीडियो बनाने का एक ये भी बेनिफिट होता है, ये ज़रूरी नहीं कि फेम और मनी के लिए वीडियो बनाई जाए, स्लाइस के लिए भी बनाई जा सकती है। पीते स्लाइस। How is track, Hina? It is quite tiring. पर हमारी छोरी छोरा तक कम थोड़ा है, चढ़ लगी। अरे ध्यान पे कम ना सकती है। चढ़ाई काफ़ी खड़ी है जैसे कि बताया था मैंने पहले भी, और चढ़ रहे हैं। इंटरेस्टिंग भी है, वो पीछे और बंदे आ रहे हैं। तो वीडियो का एक फ़ायदा बताया था, स्लाइस मिली थी। अब देखना हमें वाई वाई मिलती है। वाई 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 देना। ऐसे मांगता तो मना कर सकते थे, बट कैमरे के सामने कौन मना करेगा, अभी बेइज्जती थोड़ा ना करवानी है। फोर्टी 45 मिनट्स की ट्रैकिंग के बाद हम पहुंचे बहुत ही एक शानदार जगह पे। और जो जगह है वो कुछ दिख रहा है, पानी बहता हुआ नहीं दिख रहा। पास चलते हैं, पास से दिखाऊंगा। तो वाटरफॉल आए हम, तीर्थन वैली का सबसे फेमस वाटरफॉल है, नाम है छोई वाटरफॉल। तो चलते हैं पास। पहुंच गए फिलहाल हम फाइनली छोई वाटरफॉल। तो ये है छोई वाटरफॉल।
This is the waterfall. Here we are. Sweet Kinara Heja. Hi guys. So yeah, this is Choi waterfall. Whenever you're here at Tirthan, it will just take 45 minutes for you guys to reach here. Please come here. I insist. There is no one around and such a beautiful, pristine place. तीर्थन वैली में इस टाइम मैं हूँ हिमाचल प्रदेश में और एक होमस्टे में रुका था और काफ़ी ही अच्छा होमस्टे है, तो सोचा आप सबको भी दिखाया जाए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर किया जाए कि एक होमस्टे ऐसा भी है जहाँ हम रुक सकते हैं और काफ़ी अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं। तो चलते हैं, करते हैं एक होमस्टे एक्सप्लोर तीर्थन वैली का। जो होमस्टे है, होमस्टे का नाम है रिवर व्यू होमस्टे और जो व्यू है वो यहाँ से रिवर का आ रहा है, बट कैमरे में साफ नहीं दिखेगा। तो चलते हैं और करते हैं एक्सप्लोर ये होमस्टे। यहाँ पे बैठ के आप वर्क कर सकते हो, मैं भी अभी वर्क कर ही रहा था। जो व्यू है बाहर का वो कुछ इस तरह है। सेट तीर्थन रिवर है जो इधर दिख रही है और वो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। और ये रूम है। ये बाहर का एरिया है, रात को हमने यहाँ पे बोनफायर की थी उधर, और जिस टाइम आपका बाहर बैठने का मन हो बाहर जाके बैठ सकते हो। इसके अलावा भी और 2 रूम है और इस साइड वॉशरूम है, वॉशरूम भी काफ़ी साफ और काफ़ी अच्छा है। गीजर लगा हुआ है और मौसम ठंडा है। तो कभी भी तीर्थन वैली का प्लान हो या कुल्लू का प्लान हो तो मैं प्रेफर करूँगा ऐसे होमस्टे में आकर रुकने का, बजाय किसी होटल या फिर किसी कैंप साइट में भी रुक सकते हो, बट बजाय किसी होटल के ऐसे होमस्टे में आकर रुकना मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगा। और मैं 2 दिन से हूँ यहाँ पे, काफ़ी ही अच्छा लगा। जो यहाँ पे मैंने खाना खाया, हिमाचली लोकल फूड था, खाने में काफ़ी अच्छा खाना लगा। और उसके अलावा जो फूड था वो यहाँ पे मैंने सिड्डू खाया जो हिमाचली फूड है। उसके अलावा और हिमाचली लोकल यानी लोकल ट्रेडिशनल खाना खाने को मिला, और लोकल फैमिली के साथ रहने का तो एक्सपीरियंस ही अलग होता है। यहाँ पे आप फिशिंग वगैरह के लिए भी जा सकते हो, जो ओनर है वो ये सब भी प्रोवाइड करवाते हैं। एप्पल गार्डन आप विजिट कर सकते हो, काफ़ी अच्छी जगह है। जो तीर्थन वैली है उसके अंदर ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क की जो सबसे मेन वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, बिल्कुल पास है तीर्थन वैली। इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन आपको जानने को मिल सकती है ब्लॉग पे, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा ब्लॉग का। आप ब्लॉग पे जाके ओपन करो, पढ़ो और उस पर भी अपना वैल्यूएबल कमेंट शेयर करो कि कैसा लगा तीर्थन वैली और कैसा सब कुछ लगा। तो मिलते हैं किसी अलग डेस्टिनेशन पे, नई डेस्टिनेशन पे। वीडियो को अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। स्टे ट्यून्ड।